आपको इस तरह की एक्टिंग करनी पड़ेगी जैसा मैं कर रहा हूँ। ये एक्टिंग करने के बाद सो गाइस, अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी नोटिफिकेशन जल्द आए आपके पास। यहाँ आपको एक ऐप की जरूरत पड़ेगी, इस ऐप का नाम है काइन मास्टर। प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना। हम यहाँ जाएंगे, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, 9.6 पर क्लिक करेंगे। इस सबसे पहले हम वाली वीडियो लेंगे जो हमने कैमरे से शूट की थी। ये कैमरे शूट करने वाली वीडियो आ गई। जो हमारी मिस्टेक हैं वीडियो में, उस वीडियो को हम कट कर दें। यहाँ तक हमारी मिस्टेक है, कट कर दें। ये आगे से भी कट कर दें। यहाँ से एक पेपर ले लें, बॉल पेपर। बॉल पेपर लेने के बाद हम लेंगे ग्रीन स्क्रीन वीडियो एरोप्लेन वाली। इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में आएगा, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लेना। यहाँ से हमारी मिस्टेक है वो पूरी करके कट कर दें। ये कट हो गई। यहाँ तक एरोप्लेन है, पूरा आ रहा है, वहाँ तक की वीडियो बना लें। फिर हमने कट कर दी, ले हम आगे को लगा दिया। फिर जाएंगे, यहाँ स्लो मोशन कर लें वीडियो को। ये स्लो मोशन हो गई। और यहाँ से हमें इसको बड़ा कर लें। बड़ा करने के बाद यहाँ फ़ोन की ब्राइटनेस फुल कर लें ताकि आपको हरा हरा एरोप्लेन नहीं चमके। ये कोमा की ओपन करके ये ट्राई कर लें। जो एरोप्लेन पर हरा हरा आता वो नहीं आवे, दिखाई दे जाएगा साफ। ये फुल लगा दिया। स्टार्ट करके देखो, एरोप्लेन चरकाएगा। यहाँ तक गोली मारी, यहाँ तक का एरोप्लेन कट कर दें। ये वाला या गोली मारी थी वहाँ पर, कट कर दें। ये कट हो चुका। फिर लाएंगे हम वही ब्लास्ट वाली वीडियो, ग्रीन स्क्रीन ब्लास्ट वाली वीडियो लेनी। ये है, इस वीडियो का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में हैगा, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लेना। जहाँ से ब्लास्ट हो रहा है कट कर लें। हो चुका है। ये हो गई वीडियो। फिर बड़ा करके ग्रीन स्क्रीन की वीडियो चालू कर दो। अब स्टार्ट करके देखें, हमारी वीडियो बन चुकी है। ये देखो, बन गई हमारी वीडियो। अब जाकर सेव कर लें वीडियो को। ये हमारी वीडियो सेव होने लगी।